औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा, आज हम सर्कुलेशन की कार्डिक साइकिल, हार्ट साउंड और ईसीजी के बारे में पढ़ेंगे। हम पढ़ेंगे कि एक कार्डिक साइकिल कितने टाइम में खून को हार्ट से पूरे जिस्म की तरफ भेजता है और पूरे जिस्म से खून को वापस कितने टाइम में ये पूरा सर्कल जो है, पूरा सर्कुलेशन का सर्कल है, ये कितना टाइम लगता है। और अल्लाह ताला ने हमें ऐसा फास्ट और बेहतरीन आर्गन हमारी सोच से भी बेहतर अता किया है। तो बेटा, आज हम देखेंगे, इसलिए हम कह सकते हैं कि फ़बिय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। तो बेटा, हम पढ़ेंगे कि कार्डिक साइकिल क्या होता है। पहले नंबर पर बेटा, पिछले लेक्चर्स में मैंने पूरी सर्कुलेशन के बारे में बड़े अच्छे अंदाज से आपको समझाया था। इंशाल्लाह आपने वो सुना भी होगा और आपको याद भी हो गया होगा। तो हमने बेटा पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि हार्ट, तो बेटा हमने पढ़ा था कि जो हार्ट से खून लेकर जाती हैं वो हमेशा आर्टरीज कहलाती हैं, और जो खून है वापस हार्ट की तरफ लेकर आती है वो वेन कहलाती हैं। आर्टरीज अक्सर ऑक्सीजनेटेड खून लेकर जाती है, लेकिन एक किस्म की आर्टरीज हैं जो कि लंग्स की तरफ जाती हैं, जो कि डीऑक्सीजनेटेड खून लेकर जाती हैं। तो बेटा, वेन्स हमेशा डीऑक्सीजनेटेड खून लेकर वापस हार्ट में आती हैं, लेकिन पल्मोनरी वेन्स, लंग्स की तरफ से आने वाली वेन्स जो है वो सिर्फ ऑक्सीजनेटेड खून लेकर आती हैं। तो बेटा हमने क्या पढ़ा था कि जो कलर में है ना, ये बेटा डीऑक्सीजनेटेड खून है। ये जो नीले कलर में लिखा हुआ ना बेटा, ये डीऑक्सीजनेटेड खून होता है। और जो सुर्ख कलर में ज़ाहिर किया गया है, ये बेटा ऑक्सीजनेटेड खून है। देखें बेटा, ये डीऑक्सीजनेटेड खून जा रहा है टू लेफ्ट लंग्स। ये बेटा जा रहा है लेफ्ट लंग्स की तरफ, दाएं बाएं लंग्स की तरफ ये खून जाता है बेटा, वहां से ऑक्सीजन लेता है और वापस जो है ये बेटा वापस ये ऑक्सीजन की फॉर्म में, ऑक्सीजनेटेड फॉर्म में, इधर से बेटा डीऑक्सीजनेटेड खून गया, वहां से ऑक्सीजन ली और ऑक्सीजन की फॉर्म में वापस ये आ जाता है। ये बेटा जो डीऑक्सीजनेटेड खून जा रहा है, ये बेटा कौन से वेंट्रिकल से जा रहा है? ये बेटा राइट वेंट्रिकल से जा रहा है। ये बेटा राइट वेंट्रिकल से जा रहा है। राइट वेंट्रिकल से होता हुआ ये वापस लेफ्ट एट्रियम में वापस आ रहा है। इसी तरह बेटा ये राइट लंग्स में खून डीऑक्सीजनेटेड जाता है और वापस जो है ये ऑक्सीजन की फॉर्म में खून वापस जो है ये लेफ्ट एट्रियम में आता है। तो बेटा मैंने पिछले लेक्चर में यह भी बताया था कि वेंट्रिकल हमेशा खून को भेजते हैं और एट्रियम हमेशा खून को वसूल करते हैं, लेते हैं। तो बेटा मैंने यह भी बताया था कि वेंट्रिकल हार्ट के 4 खाने होते हैं बेटा, जिसमें 2 एट्रियम होते हैं और 2 वेंट्रिकल होते हैं। राइट वेंट्रिकल डीऑक्सीजनेटेड खून को लंग्स में भेजता है और एट्रियम जो लेफ्ट है वो ऑक्सीजन फॉर्म में वापस खून को रिसीव करता है। आगे बेटा लेफ्ट साइड में जो वेंट्रिकल है वो पूरे जिस्म में ऑक्सीजन वाला खून भेजता है और वापस फिर वो राइट एट्रियम में खून डीऑक्सीजनेटेड फॉर्म में जो वापस वसूल करके वेन लेकर आती हैं वो बेटा इधर आती हैं। तो मैंने बताया था कि वेंट्रिकल और एट्रियम के दरमियान बेटा वाल्व लगे होते हैं। ये बेटा वाल्व है, ये बेटा एट्रियम है लेफ्ट,
राइट, ये राइट एट्रियम है, लेफ्ट एट्रियम है, लेफ्ट एट्रियम है, ये बेटा राइट वेंट्रिकल है और ये लेफ्ट वेंट्रिकल है। ये बेटा दिल के 4 खाने हैं। देखे बेटा खून आया राइट एट्रियम से, जब राइट वेंट्रिकल में आता है तो दरमियान में एक वाल्व लगा होता है। इस वाल्व का बेटा नाम है ट्राइकैस्पिड वाल्व। क्या नाम है? ट्राइकैस्पिड वाल्व। ये बेटा है ट्राइकैस्पिड वाल्व। और जो लेफ्ट साइड पे वाल्व होता है लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के दरमियान, ये बेटा कहलाता है बाइकैस्पिड वाल्व। ये बेटा वाल्व होते हैं। देखिए जब एट्रियम खून को कंट्रैक्ट करता है, तो खून क्या है आगे वेंट्रिकल में चला जाता है। तो बेटा देखिए खून ने सिर्फ एट्रियम से वेंट्रिकल के में ही आना है ना। तो वेंट्रिकल का काम क्या है कि वेंट्रिकल का काम लंग्स में भेजना, ऊपर राइट लंग्स और लेफ्ट लंग्स में, और पूरी बॉडी की तरफ भेजना। तो इस वर्किंग से ही पता चल रहा है कि एट्रियम का जो टाइम है वो थोड़ा लगता है, थोड़ी फोर्स लगती है, जबकि वेंट्रिकल का टाइम और फोर्स ज्यादा लगती है। तो बेटा देखें ये जो राइट एट्रियम से खून राइट वेंट्रिकल में जाता है तो वाल्व खुल जाते हैं। तो बेटा ये जो देखें ये एट्रिकल सिस्टोल कहलाता है। ये बेटा क्या कहलाता है? एट्रिकल सिस्टोल कहलाता है, एट्रियम सिस्टोल कहलाता है। सिस्टोल बेटा किसी सिस्टोल का मतलब है कंट्रैक्ट करना। एट्रियम का कंट्रैक्ट करना कितना टाइम रिक्वायर्ड होता है? 0.11 मिली सेकेंड। ये सिर्फ बेटा इतना सा टाइम लगता है, एट्रियम से खून वेंट्रिकल में चला जाता है। उसके बाद बेटा वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल जब अट्रैक्ट करते हैं, जब भी कंट्रैक्ट करते हैं, तो बेटा खून तब टाइम बेटा सिर्फ 0.27 मिली सेकेंड लगता है, जो कि पूरे जिस्म में खून को तरसील करते हैं और लंग्स की तरफ भेजते हैं। लेकिन बेटा जब खून वापस आता है, रिलैक्स होता है, बढ़ने के लिए टाइम हमेशा ज्यादा लगता है। वो बेटा टाइम कितना है? जब कार्डिक डायस्टोल होता है, यानी कि जब फैलता है और खून बढ़ता है, तो टाइम लगता है बेटा 0.42 मिली सेकेंड। इतना सा टाइम लगता है। तो एट्रियम और वेंट्रिकल दोनों भर जाते हैं। तो बेटा पूरा कार्डिक साइकिल का टाइम कितना हुआ? अगर इन तीनों को जमा करें तो 0.8 मिली सेकेंड बनता है। 0.8 मिली सेकेंड पूरा ड्यूरेशन, पूरा कार्डिक साइकिल का टाइम जो है वो इतना बनता है। देखिए बेटा कार्डिक डायस्टोल, कार्डिक का फैलना, कार्डिक जब एट्रियम और वेंट्रिकल भरते हैं तब बेटा क्या होता है? एट्रिया तो रिलैक्स होता है, एट्रियम रिलैक्स होते हैं और वेंट्रिकल भी रिलैक्स होते हैं। इन दोनों हालतों में क्या, दोनों रिलैक्स होते हैं और टाइम कितना लगता है? 0.42 मिली सेकेंड। उसके बाद जब एट्रियम सिस्टोल होता है, यानी कि जब एट्रियम कंट्रैक्ट करते हैं, तो बेटा ये एट्रियम जब कंट्रैक्ट करते हैं तो वेंट्रिकल तब रिलैक्स होते हैं, क्योंकि एट्रियम से खून
वेंट्रिकल में जा रहा है। तो बेटा तब कितना टाइम लगता है, वो बेटा 0.11 मिली सेकेंड। और उसके बाद जब वेंट्रिकल सिस्टोल, जब वेंट्रिकल पूरे जिस्म में खून भेजते हैं और लंग्स की तरफ भेजते हैं, तो तब बेटा क्या होता है, एट्रियम तो रिलैक्स होता है और वेंट्रिकल क्या है, कंट्रैक्ट कर रहे होते हैं। तब जो टाइम लगता है ये 0.27 मिली सेकेंड लगते हैं। ये पूरा टाइम कार्डिक साइकिल का कितना बना, 0.8। ये बेटा पूरा जो कार्डिक साइकिल है ये 0.8 मिली सेकेंड में मुकम्मल हो जाता है। आगे बेटा सवाल पैदा होता है कि जब ये खून जाता है और आता है तब एक आवाज़ें भी हार्ट में पैदा होती हैं, जो अक्सर डॉक्टर साहब के जरिए सुनते हैं। वो हैं लब और डब। लब और डब ये कैसे पैदा होती है? तो बेटा देखें, जब खून एट्रियम से वेंट्रिकल में जाता है तो वाल्व खुल जाते हैं। जब ये खून मुकम्मल एट्रियम से वेंट्रिकल में चला जाता है तो फिर ये रिलैक्स होते हैं और ये वाल्व बंद हो जाता है। जब वाल्व रिलैक्स होकर बंद होते हैं, ये ट्राइकैस्पिड वाल्व और बाइकैस्पिड वाल्व, ट्राइकैस्पिड वाल्व बेटा राइट साइड में होता है और बाइकैस्पिड वाल्व जो है वो लेफ्ट साइड में होता है। जब ये रिलैक्स होते हैं तो एक आवाज पैदा होती है जिसको बेटा कहते हैं लब। ये देखिए, हार्ट साउंड रिलैक्स ऑफ बाइकैस्पिड वाल्व एंड ट्राइकैस्पिड वाल्व। जब बाइकैस्पिड वाल्व और ट्राइकैस्पिड वाल्व रिलैक्स होते हैं तो एक आवाज पैदा होती है जिसको कहते हैं बेटा लब। और जब वेंट्रिकल खून पल्मोनरी आर्टरी की तरफ और लेफ्ट वेंट्रिकल एओर्टा की तरफ खून भेजता है, तो दरमियान में बेटा जो वाल्व लगे होते हैं, इन दोनों के दरमियान ये देखिए अपर बॉडी की तरफ जा रहा है और नीचे लोअर बॉडी की तरफ, इनके दरमियान वाल्व जो होते हैं वो बेटा कहलाते हैं सेमील्यूनल। ये सेमील्यूनल खून ये वाल्व इसलिए के लिए होते हैं कि ताकि खून वापस हार्ट में ना आए। तो बेटा ये सेमील्यूनल वाल्व जब बंद होते हैं, रिलैक्स होते हैं, तो एक आवाज पैदा होती है जिसको बेटा कहते हैं डब। तो इस तरह हम हार्ट की आवाज लब और डब को आसानी से सुन सकते हैं। जब दिल के वाल्व, ट्राइकैस्पिड और बाइकैस्पिड वाल्व रिलैक्स होते हैं, बंद होते हैं, तो एक आवाज पैदा होती है जिसको कहते हैं लब। और जब सेमील्यूनल जो के आर्टरीज, पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा एओर्टा और लेफ्ट वेंट्रिकल के दरमियान में वाल्व होते हैं, वो सेमील्यूनल वाल्व कहलाते हैं। जब वो रिलैक्स होते हैं तो एक आवाज पैदा होती है जिसको कहते हैं डब। इस तरह हम इन आवाजों को स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं। यह है लब डब। उसके बाद बेटा हम पढ़ते हैं ईसीजी क्या होता है। ईसीजी क्या होता है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी is the instrument or machine by which electrical activities of the heart are recorded. इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी ईसीजी क्या होती है कि ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज को नोट करता है। तो बेटा इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज हार्ट की क्या होती है? बड़ा आसान तरीका है। देखें, जब भी कोई चीज हरकत की हालत में होगी तो पल्स रेट तो उसमें पैदा होती है ना।
करंट तो पैदा होता है, तो बेटा वो जो एट्रियम में पैदा होता है वो SA नोड कहलाता है। ये एट्रियम के दरमियान जो इस एट्रियम में और इस एट्रियम SA नोड, ऐसे नोड कहलाता है। और जो वेंट्रिकल में पैदा होता है इन दोनों में बेटा, लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल में, ये बेटा कहलाता है AV नोड। ये पल्स रेट हैं जो कि इनमें पैदा होती हैं। इनको मेजर करने के लिए हम एक इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करते हैं जिसको ECG कहते हैं। तो बेटा ये कैसे मेजर की जाती है? देखिए, जब वेंट्रिकल हरकत करता है, खून को पंप करता है और पूरे जिस्म और पल्मोनरी, तो मसल भी साथ कंट्रैक्ट और रिलैक्स होते हैं जो कि हार्ट के होते हैं। इनको हम एक मशीन के ज़रिए कंप्यूटर के साथ अटैच कर देते हैं। इन पल्स रेट को हम एक कागज़ पे नोट कर लेते हैं। वो बेटा क्या कहलाती है? ECG। वो क्या कहलाती है? ECG। देखें बेटा, जब एट्रियम कंट्रैक्ट होंगे तो लहर क्या है पैदा होगी? ये बेटा एट्रियम सिस्टोल कहलाती है। इस तरह की बेटा होती है, पैदा होती है, जो कि नॉर्मल वैल्यू है। देखें, एट्रियम सिस्टोल, जब एट्रियम कंट्रैक्ट किया, एट्रियम ने खून को वेंट्रिकल की तरफ भेजा, तो तब हरकत हुई, तब लहर क्या वो थोड़ी होती है? ये देखें बेटा, एट्रियम सिस्टोल की क्या है, टाइम भी थोड़ा लगता है और उसकी हरकत भी थोड़ी सी होती है। तो बेटा क्या है, इसको हम P का नाम देते हैं। इस तरह का ग्राफ बनेगा। उसके बाद बेटा ये जो ग्राफ आगे बन रहा है, ये वेंट्रिकल सिस्टोल का बन रहा है। जब वेंट्रिकल पूरे जिस्म में खून को भेज रहा है और लंग्स में भेज रहा है, तो बेटा ये क्या कहलाता है? वेंट्रिकल सिस्टोल। और उसके बाद बेटा है कार्डिक रिलैक्स। जब हार्ट रिलैक्स होता है, तो जब फिल होता है तो रिलैक्स हो जाता है, तब जो है लहर पैदा, जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज की तरह शक्ल में लहर नोट की जाती है, उसको बेटा T कहते हैं। तो बेटा PQRST, ये बेटा है एक नॉर्मल इंसान की। मिसाल के तौर पर आप इमेजिन करें कि आप एक क्लिनिक पे बैठे हैं, तो एक मरीज आ गया है जो कहता है कि डॉक्टर साहब मुझे हार्ट बीट जो है ना वो बहुत तेज हो गई है, पसीना आ रहा, घबराहट सी बन रही है। तो बेटा आप क्या करेंगे? उसको ECG रूम में भेज देंगे कि आप ECG करवाएं। जब वो ECG करवाएगा तो इस अगर वेव में मामला आएगा तो आपको पता चल जाएगा कि इसको हार्ट का प्रॉब्लम नहीं, इसको किसी खाने पीने की वजह से या बदहजमी करने की वजह से मैदा डिस्टर्ब हुआ, तो इस तरह का मामला बन गया। अगर देखें, अगर उसका ग्राफ बेटा मिसाल के तौर पर आर्टेरियल और कार्डिक रिलैक्सेशन में फर्क आ रहा है कि एट्रियम जो है वो पूरा कंट्रैक्ट नहीं कर रहा, ठीक है, और जो कार्डिक एट्रियम और जो जब कंट्रैक्ट नहीं करेगा पूरा, तो साफ ज़ाहिर है एट्रियम और वेंट्रिकल रिलैक्स भी पूरी तरह नहीं होंगे। तो फिर बेटा उसको प्रॉब्लम आ सकता है हार्ट बीट में। तो बेटा देखें, उसका ग्राफ इस तरह का भी आ सकता है।
ये देखें ऐसे, देखें इसमें एट्रियम की नोट नहीं हो रही। उसके अलावा अगर हम कार्डिक रिलैक्सेशन को देखें तो वो भी बड़ी तेजी के साथ गुजर रहा है। तो बेटा ये क्या है, ये हार्ट बीट डिसऑर्डर हो सकता है। इसकी वजह से हार्ट का प्रॉब्लम हो सकता है, या एट्रियम में प्रॉब्लम आ सकती है, या कार्डिक के रिलैक्सेशन में प्रॉब्लम आ सकती है। तो बेटा अगर मरीज के खुदा न खास्ता वेंट्रिकल प्रॉपर काम नहीं कर रहे, या दिल के वाल्व डिस्टर्ब कर रहे हैं, खून पूरा खुल नहीं रहा है, पूरा रिलैक्स नहीं हो रहे, तो बेटा वेंट्रिकल में अगर इरेगुलर आ जाए, मिसाल के तौर पर अगर ऐसे आ जाए कि ये तो ऐसे ऐसी उसकी शक्ल हो कि पी क्यू आर डिस्टर्बेंस हो, तो बेटा ये वेंट्रिकल के डिस्टर्बेंस की वजह से भी ईसीजी मुख्तलिफ आ सकती है। बाज दफ़ा ईसीजी इस शक्ल की आ जाती है, इस लाइन की शक्ल में, जहां पे बेटा क्या हो जाती है, बंदे की डेथ हो जाती है। ये बेटा जो ईसीजी पे हम एक मखसूस पेज पे ईसीजी को नोट करते हैं, हार्ट की पल्स रेट को, उसकी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज को नोट करते हैं, तो बेटा वो 1 मिनट में जितनी दफा दिल धड़कता है उसकी पूरी रफ्तार को नोट किया जाता है। मिसाल के तौर पर कि अगर 10 सेकंड मरीज के पल्स रेट तेज होगी, बाद में थोड़ा सा रिलैक्स होती है उसके बाद, तो इसी तरह ये ईसीजी में भी चेंजिंग आ सकती है। ये बेटा ईसीजी जो है ना, हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज को नोट करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। देखे बेटा मैंने एक ही चीज में आपको 3 चीजें समझाई हैं। अगर आप कोशिश करें, मेरा साथ दें, आप जबानी इनको दोहराएं तो आपको याद हो जाएगा। मैंने बेटा बताया है कि हार्ट में 4 खाने होते हैं, 2 एट्रियम होते हैं और 2 वेंट्रिकल होते हैं। एट्रियम से खून वेंट्रिकल में आता है और वेंट्रिकल से पूरे जिस्म और लंग्स में जाता है। राइट वेंट्रिकल लंग्स की तरफ खून लेकर जाता है और लेफ्ट वेंट्रिकल जो है वो खून को पूरे जिस्म की तरफ भेजता है। तो बेटा एट्रियम से खून जब वेंट्रिकल में आता है तब टाइम लगता है, जो कि कितना टाइम होता है, तकरीबन वो 0.11 मिली सेकेंड लगता है, क्योंकि एट्रियम ने सिर्फ वेंट्रिकल तक खून भेजना होता है। लेकिन वेंट्रिकल का थोड़ा सा काम लंबा होता है, उसने खून पूरे जिस्म में तरसील करना होता है, तो इस तरह उसका टाइम भी थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। वेंट्रिकल से जब खून सेमील्यूनल वाल्व के ज़रिए पूरे आर्टरीज में, पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा के ज़रिए पूरे जिस्म में जाती हैं, तो टाइम लगता है 0.27 मिली सेकेंड लगता है। उसके बाद जब खून वापस आता है डीऑक्सीजनेटेड फॉर्म में, तो क्या कहाँ पे आता है बेटा, राइट एट्रियम में आता है। तब खून फिल होना शुरू होता है, फिल होने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, जो कि 0.42 मिली सेकेंड तक हो सकता है। तो ये बेटा पूरा क्या है, कार्डिक साइकिल कहलाता है, जो कि पूरा टाइम एक साइकिल को मुकम्मल होने में लगता है। वो कितना है, इन तीनों को अगर जमा कर लें तो 0.8 सेकेंड मिली सेकेंड बनता है, ये कार्डिक साइकिल कहलाता है। उसके बाद अगर आप हार्ट साउंड की बात करें, तो आपने पढ़ा है कि एट्रियम से खून वेंट्रिकल में आता है, और एट्रियम और वेंट्रिकल के दरमियान वाल्व लगे होते हैं, और वेंट्रिकल से खून पूरे जिस्म और पल्मोनरी आर्टरी में जाता है, उनके दरमियान वाल्व लगे होते हैं। जो एट्रियम और वेंट्रिकल के दरमियान वाल्व लगे हुए हैं
वो बाइकैस्पिड एंड ट्राइकैस्पिड वाल्व कहलाते हैं। और जो वेंट्रिकल से पूरे जिस्म की तरफ जाने वाली आर्टरीज और पल्मोनरी आर्टरी के दरमियान जो वाल्व लगे हुए हैं वो सेमील्यूनल वाल्व कहलाते हैं। ट्राइकैस्पिड और बाइकैस्पिड वाल्व के रिलैक्स होने से जो आवाज़ पैदा होती है वो लब कहलाती है। और सेमील्यूनल वाल्व के रिलैक्स होने बंद होने से एक आवाज़ पैदा होती है जिसको डब कहते हैं, जिसको हम स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं। ये नॉर्मल लब डब आवाज़ होती है जो कि हमें अक्सर सुनाई देती है। अगर इसमें इरेगुलरिटी आ जाए, इसमें बेतरतीबी आ जाए, डब लब या लब डब आ जाए, तो हो सकता है सेमील्यूनल वाल्व में प्रॉब्लम हो या बाइकैस्पिड ट्राइकैस्पिड वाल्व में प्रॉब्लम हो। तो उसको नोट करने के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, ईसीजी इस्तेमाल करते हैं। ईसीजी हमें क्या बताती है कि ये इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी बताती है हार्ट की, जो कि ऐसे नोड एट्रियम में पैदा हो रहे हैं और जो एवी नोड वेंट्रिकल में पैदा हो रहे हैं। उसको नोट करने के लिए हम एक कंप्यूटर को एक मशीन के साथ जोड़कर उसका प्रिंट निकाल लेते हैं, जो कि हार्ट की एट्रियम पल्स और वेंट्रिकल की पूरी हरकत व सकनात, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज़ और उसके बाद रिलैक्स होने की एक्टिविटीज़ को एक पेज पर नोट कर देती है, जिसको हम आसानी से समझ सकते हैं। अगर उनमें एट्रियम या रिलैक्सेशन में कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो ईसीजी मुख्तलिफ होगी, वेंट्रिकल में प्रॉब्लम आ रहा है तो ईसीजी मुख्तलिफ होगी, जिसकी वजह से हम हार्ट की के बारे में हमें पता चल जाता है कि बंदे को हार्ट का प्रॉब्लम है या नहीं है। इस तरह बाज़ ऐसा होता है कि ईसीजी एक लाइन की शक्ल में होती है जो कि ये ज़ाहिर करता है कि बंदा वफात पा चुका है, उसकी डेथ हो गई है। तो ये ईसीजी, ये एक ही टॉपिक में, एक ही चीज़ में मैंने आपको 3 चीज़ें समझा दी हैं। इंशाल्लाह आपको समझ आ गई होगी और आपको याद भी हो गया होगा। शुक्रिया, दुआओं में याद रखना। बेस्ट ऑफ लक।